Hello guys, good afternoon. So welcome to another beautiful session on science and technology, जिसमें हम nuclear technology के applications discuss करेंगे. And from tomorrow we are going to start our nanotechnology part. Okay? आज नहीं start कर पाएंगे हम nanotechnology वाला part. तो कल से हम राइट जो सेशन है हमारा 1:30 PM का, इसमें हम नैनो टेक्नोलॉजी पढ़ेंगे. ठीक है, सो लेट्स क्रैक यूपीएससी सीएससी विद इंडियाज लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म, दैट इज अनअकैडमी. दिस इज अबाउट मी गाइस, यू ऑलरेडी नो अबाउट मी. ऑन अनअकैडमी यू विल गेट डेली लाइव क्लासेस. दिस डेली लाइव क्लासेस आर वेरी क्रूशियल एंड वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर प्रीलिम्स एज वेल एज मेंस प्रिपरेशन. एंड ऑन अनअकैडमी यू विल फाइंड स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज. दीज स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज आर अवेलेबल ऑन प्लस एज वेल एज iconic platform. Okay, then live test and quiz. We conducted one live test in the morning on Unacademy learning app. Okay, and everything is in recorded format. So what happens, it will be available to you for like unlimited time span. Aap jitni baar chaho ye sare videos dekh sakte ho. Theek hai, clear? Let's go to the next page. These are India's top educators. We will help you to crack UPSC CSC examination. Okay, you can see them. When you take single subscription of Unacademy, that single subscription of Unacademy will give you access to general studies mains all subject as well as general studies prelims all subject. Clear? Then when you opt for iconic subscription on Unacademy, this iconic subscription will ensure that you are getting, guys, am I audible and visible? Am I audible and visible to everybody? Because on my mobile I can't see myself properly. Let me check it again. Yes, I guess I am audible and visible to each and every person. So जब आप iconic subscription लेते हो, तो this iconic subscription ensures that you will get best out of your preparation. आपका time, energy and effort save हो जाते, because there will be a dedicated personal mentor and this personal mentor will help you out in all ways. या आपके mains के answer check करके देगा एवरी डे, या आपको डेली रूटीन बना के देगा. देन ही विल टेक फॉलो अप फ्रॉम योर साइड वेदर यू आर स्टडिंग एवरी डे और नॉट, यू आर कंप्लीटिंग योर टास्क और नॉट. एंड वेन यू गो फॉर 12-month आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन एंड यूज SQUS कोड फॉर 10% डिस्काउंट, यू विल पे ओनली 57,600 ओनली. एंड इन केस ऑफ 24-month आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, इफ यू यूज दिस कोड SQUS, you will get 10% discount and you will pay only 89,100 rupees. In case of plus subscription for 12 months, instead of paying 44, you will pay only 39,600, again because this SKUS code, which starts with success, ends with success. Good afternoon to everybody. And in between there is a Kashmir University, so you will pay only 39,600 only, because 10% discount mil gaya. And for 24 months, instead of paying 64, you will pay 57k only, because SKUS code will give you 10% discount. Okay, hello Alizan Ali. Okay guys, just give me a minute. Yes, Amol Sirsat, what is your doubt? Please ask. So, yesterday we started with the applications of nuclear technology. I explained you the applications of nuclear technology in short yesterday, correct? Aaj hum thode depth mein jayenge in applications ke, because these applications are very important for your preliminary examination. In prelims as well as in mains, the main focus of UPSC when it comes to nuclear technology is
the applications of nuclear technology as well as the problems that are associated with nuclear technology. Okay, so as we already know, since 1950, these nuclear reactors are in use for the generation of electricity. यहाँ पे इन्होंने बताया है, by splitting uranium atom in 1950s, we started generating or producing electricity. So it starts from the 1950. In case in applications of nuclear technology, guys, you know, nuclear technology has application in agriculture, it has application in medicine, it has application in industry, it has application in environment, it has applications in water resource management. अब यहाँ पे और कुछ additions हो गए. It has applications in consumer products. आपका जो fire या smoke detector होता है ना, that smoke detector contains radioactive isotope and that's why it can detect the smoke. So consumer product as well as these nuclear technology has applications in transport. Also it has applications in scientific research. So you need to remember these keywords for your preliminary examination. Nuclear technology has applications in consumer product. It has applications in food and agriculture, you know. It has applications in industry, medicine. You need to remember it has applications in scientific research also. DNA fingerprinting, what we use? We use radioactive isotopes or radioactive probes. So that is a type of research only. And it also has applications in transport. How? I will explain you. Don't worry about that. Water resources and the environment. So these are the different areas of applications of nuclear technology. Now first, see guys, these radioactive isotopes, whether they are being used in agriculture, whether they are being used in industry, whether they are being used in environment, or they are used in most of the cases used in medicine, लेकिन हम medicine को नहीं लेते, in तीनों sector में, industry, environment and agriculture, these radioactive isotopes are used as tracers. और ये जो tracers है ना, use of radioactive isotopes as tracers, this is a very interesting story, ठीक है? So there are two types of isotopes, one is stable isotope, another is unstable isotope. Here again a quick revision, what is the meaning of isotope? Same number of proton, means when the atomic number is same and atomic mass number is different, to usse hum kya kehte hain? Isotope. This you already know, right? So there are some isotopes which are stable, which are of no use when it comes to radioisotope, and there are some which are unstable, and because they are unstable, so they are radioactive, they emit radiations in the form of alpha particle, beta particle, or in some cases they will be there in the form of gamma radiations. Clear? Understood? So here you will observe that unstable radioactive isotopes are used. Hello Kalpana. So the story of George D. Hevesy. So here the use of radioactive isotopes as tracers. Radioactive isotope as tracer सबसे पहले इस George D. Hevesy ने use किया था. George D. Hevesy ने use किया था. कैसे? आप में से कितने लोग हॉस्टल में रहते हैं? आप में से कितने लोग हॉस्टल का खाना खाते हैं? जैसे देखिए, इन दिल्ली और इन मोस्ट ऑफ द मेजर मेगा सिटीज देयर इज अ कॉन्सेप्ट नोन एज पेइंग गेस्ट. आइदर यू आर इन अ रेंटेड प्लेस और यू आर इन एज अ पेइंग गेस्ट. व्हेन यू आर एज अ पेइंग गेस्ट, तो दैट लैंडलॉर्ड विल प्रोवाइड यू द रूम टू स्टे एज वेल एज ही और शी विल प्रोवाइड यू द फूड. मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट होगा, टी होगा, लंच होगा, डिनर होगा, वो सब आपको दिया जाएगा. उसे कहा जाता है पेइंग गेस्ट, राइट? आपको बहुत सारे लोगों को पता होगा. तो दिस जॉर्ज डी हेवेसी जो था ना, ही यूज्ड टू स्टे इन मैनचेस्टर. ओके, ही यूज्ड टू स्टे इन मैनचेस्टर एज अ स्टूडेंट. सो ही वाज अ यंग स्टूडेंट वर्किंग इन मैनचेस्टर एंड स्टडीइंग नेचुरल रेडियो एक्टिव मटीरियल. तो ये रेडियो एक्टिव मटीरियल स्टडी करने के लिए मैनचेस्टर में रहता था और वो एक सिंपल से एकोमोडेशन में रहता था विच वॉज ओन बाय अ लैंड लेडी. And that landlady used to give him a food as well as the
रिकमेंडेशन दोनों दिया करती थी। और ये जॉर्ज डी जॉर्ज डी को क्या लगता था कि मोस्ट प्रॉबेबली वो जो लैंड लेडी है ना वो उसे जो फूड देती है दैट फूड इज लाइक प्रिपेयर्ड वन डे अगो और इवन प्रिपेयर्ड अ वीक अगो। मतलब वो लेडी क्या करती थी कि आज खाना बनाया वही खाना 8 दिन बाद उसे देती थी फ्रिज में रखकर। ये उसका डाउट था, ये उसका सस्पिशियन था। सो ये सस्पिशियन कंफर्म करने के लिए उसने क्या किया, एक दिन अपने खाने में रेडियो एक्टिव आइसोटोप ऐड कर दिए। मतलब उसने खाना खा लिया, ये प्लेट आ गया आज, इसमें रोटी पूरी भाजी जो भी है वो था, ब्रेड बटर एंड ऑल, ये इसने खा लिया और बाकी वैसा ही रखा और इसमें इसने रेडियो एक्टिव आइसोटोप डाल दिए। अब उस लैंड लेडी ने क्या किया, वो फूड लेकर गई। ओके, लैंड लेडी ने क्या किया, फूड लेकर गई। कल्पना, व्हाई डोंट यू अंडरस्टैंड एनीथिंग, इट इज़ अ स्टोरी, मैं सिंपल सी स्टोरी बता रहा हूँ। और वो फूड उसने फिर से उसे एक वीक बाद दे दिया और एक वीक बाद उसने टेस्ट किया कि वेदर देर इज अ रेडियो एक्टिव आइसोटोप इन दैट फूड और नॉट, और था। तो मतलब उस लैंड लेडी ने उसे 1 वीक ओल्ड फूड दिया। इस तरह से हमें पता चला कि रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स कैन बी यूज्ड एज ट्रेसर्स। यूज ऑफ रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स एज ट्रेसर्स हमें इस तरीके से पता चला। इजंट इट अ इंटरेस्टिंग स्टोरी गाइज? अगर आपका आपको साइंस का प्रॉपर नॉलेज होगा ना, यू कैन डू सो मेनी थिंग्स। और एज अ IAS ऑफिसर आप मतलब छा जाओगे इफ़ यू स्टार्ट यूजिंग द सॉल्यूशंस गिवन बाय द साइंस इन रिजॉल्विंग द प्रॉब्लम्स ऑफ कॉमन मैन और कॉमन पीपल। ठीक है, सो रिमेंबर, while studying science and technology for UPSC, your attitude should be like, number one, it you want to study science and technology to clear UPSC prelims as well as mains, as plus you want to study science and technology so that you can provide better solutions to the problems that our country is facing. Sir, don't understand anything. Sir, आपके mic में disturbance आ रहा है, आलोक कुमार सिंह यार। What type of disturbance? आप बता सकते हो exactly किस तरह का disturbance है? Let me check. अरे that disturbance is manageable. You need to manage that much disturbance. I thought कि आपको बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है? So this is how we came to know that radioactive isotope can be used as tracers. This is the person who find out the use of radioactive isotope as tracers. Okay? अब उसके लिए उसने क्या यूज किया था? Remember, gold leaf electroscope. Gold leaf electroscope can be used. It is used as for detection of radiation or it is a radiation detection instrument. Remember this. A gold leaf electroscope. Okay? नेक्स्ट, यहाँ ये पूरी स्टोरी मैंने बता दी, हैव सीज सस्पिशन वेयर कन्फर्म्ड। ओके, सो दिस इज द लैंडलॉर्ड लेडी, दो ये चाइनीज वर्जन है, बट रिमेंबर दिस इज हाउ दैट जॉर्ज डी मस्ट बी लिविंग एंड दैट लैंड लेडी यूज टू गिव हिम द ओल्डर फूड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। ओके, नाउ बिकॉज ऑफ दिस डिस्कवरी जॉर्ज डी हैव सी गॉट द नोबेल प्राइज इन 1943 as well as उसे एटम्स फॉर पीस ये अवार्ड भी मिला इन 1959। एटम्स फॉर पीस 1959 में उसे अवार्ड भी मिल गया। ठीक है, क्लियर। सो दीज रेडियो एक्टिव ट्रेसर्स आर द रूटीन इन एनवायरमेंटल साइंस। एनवायरमेंटल साइंस में ही नहीं, देयर आर सो मेनी एप्लीकेशंस ऑफ दीज रेडियो एक्टिव ट्रेसर्स इन इंडिया और इन डिफरेंट फील्ड्स, बहुत सारे फील्ड्स में। इवन हम ह्यूमन बॉडी में भी रेडियो एक्टिव ट्रेसर्स को यूज करते हैं। मोस्ट ऑफ द एप्लीकेशंस ऑफ न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी इन पीसफुल पर्पजेस इज एज अ रेडियो एक्टिव आइसोटोप। सो फर्स्ट एग्रीकल्चर, रिमेंबर हमने पहले भी बात की थी कि एप्लीकेशंस ऑफ न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी इन एग्रीकल्चर दे आर डेवलप्ड बाय 3 ऑर्गेनाइजेशन, वन इज FAO, सेकेंड इज यूनाइटेड नेशंस एंड थर्ड इज इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी IAEA। इन तीनों ने मिलकर ये एप्लीकेशन डेवलप किए हैं। फाइन, सो हाउ एग्जैक्टली इट इज डन, वी विल चेक इट आउट। सो सी, 25-30% ऑफ अ फूड दैट इज हार्वेस्टेड इज लॉस्ट एज अ रिजल्ट ऑफ स्पॉयलेज। तो
पोस्ट हार्वेस्ट लॉस अगर हमें रिड्यूस करने हैं, टू रिड्यूस द पोस्ट हार्वेस्ट लॉस वी कैन यूज रेडिएशन, दैट मीन्स वी कैन यूज न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी एंड वी आर ऑलरेडी यूजिंग दिस न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी एंड दिस इज द एप्लीकेशन ऑफ न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी इन एग्रीकल्चर और इन फूड एंड एग्रीकल्चर. फूड इरेडिएशन, दीज रेडिएशंस विल किल बैक्टीरिया. चलिए आगे देखते हैं. सो फूड इरेडिएशन, वेन यू बम्बार्ड गामा रेडिएशंस ऑन द फूड, any living organism that is present, whether it is a bacteria, fungi or any living organism that is present in this food, that will be killed because of the radiation. इसे कहते हैं food irradiation. It is safe, a type of food preservation. इसमें ना आप chemical use कर रहे हो, ना ही आप temperature use कर रहे हो, इसमें simple आप radiation use कर रहे हो. clear? ये मैंने कल भी आपको explain किया था. so we use radiation that are generated through nuclear technology to preserve the food, to preserve the food. clear? चलिए next point. see, food irradiation मैंने आप already explain किया है आपको, ये it is very important guys. when we expose food stuff to gamma rays to kill bacteria that cause foodborne diseases and to increase shelf life. तो number one, we irradiate food to kill bacteria. number two, we irradiate food to increase shelf life of that food product. shelf life of that food product. yes Yashashri, that we are doing already. okay, and most important kya benefit hai when we use radiation for or food irradiation, to isse वी नीड नॉट टू चेंज टेम्परेचर. अब देखिए एक फूड प्रोडक्ट है, उसका आपने टेम्परेचर रिड्यूस किया, देयर विल बी केमिकल चेंजेस इन द फूड, राइट? या फिर आपने टेम्परेचर इंक्रीज किया, अगेन देयर विल बी केमिकल चेंज. या फिर यू आर यूजिंग सम फ्यूमिगंट, लाइक आई एम फ्रॉम अ फार्मर्स फैमिली, वी यूज दैट सिलिका जेल और सिलिका ग्लोब्यूल्स. हम क्या करते हैं, जो भी हमने सीड्स रखी है ना एज अ मतलब जो ग्रेन हमने एज अ सीड रखा है, तो उसे प्रिजर्व करने के लिए वी यूज फ्यूमिगंट. हम उस पर स्प्रे करते हैं केमिकल इंसेक्टिसाइड्स का. ओके वैष्णवी यादव सर, प्लीज गो फास्ट. ओके वैष्णवी, विल डू दैट, डोंट वरी. क्लियर? सो इससे क्या होता है, जब आप केमिकल फ्यूमिगंट यूज करते हो तो इट लीव्स बिहाइंड रेसिड्यूज एंड विच आर वेरी हार्मफुल टू अवर हेल्थ. सो बिगेस्ट बेनिफिट ऑफ यूजिंग रेडिएशन फॉर प्रिजर्विंग फूड इज इट डू नॉट डिस्ट्रॉयज द क्वालिटी ऑफ फूड. इट डज नॉट डिस्ट्रॉयज क्वालिटी ऑफ फूड एज वेल एज इट डज नॉट लीव्स बिहाइंड एनी केमिकल रेसिड्यू विच माइट बी हार्मफुल टू द हेल्थ. These are the two benefits when we preserve food by using radiation. Next जो benefit है, okay, this is simple. More than 60 countries introduced this. Food irradiation is used to preserve spices. Food irradiation is used to preserve grains. Food irradiation is used to preserve fruit, vegetables and meat. अब यहाँ पे अगर आप देखोगे, mainly fruit, vegetable and meat. These are the products who have very short shelf life. यस करेक्ट, शॉर्ट सेल्फ लाइफ. तो ऐसे प्रोडक्ट के लिए तो आपको रेडिएशन बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होगा. देर इज इट कैन रिप्लेस हार्मफुल केमिकल फ्यूमिगंट्स. क्लियर? नेक्स्ट, सो दिस इज हाउ, इवन सी वी डू नॉट, जैसे सपोज वी इम्पोर्ट सम एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट, और सपोज इंडिया से सम एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स आर एक्सपोर्टेड टू यूरोपियन यूनियन, एंड इंडिया ने अगर नहीं किए है, उसे इरेडिएशन नहीं किया है, तो यूरोपियन यूनियन में जब ये एंटर करेगा, विदाउट ओपनिंग द पैकेज, विदाउट अनबॉक्सिंग द प्रोडक्ट, यूरोपियन यूनियन कैन डू देयर ओन रेडिएशन थेरेपी एंड इंश्योर दैट नो बैक्टीरिया, वायरस और फंजाय एंटर इन टू द यूरोपियन यूनियन. एक्चुअली मैं आपको एक बात बताऊँ, अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र ने और डिफरेंट गवर्नमेंट्स ऑफ डिफरेंट कंट्रीज, इफ दे टू प्रॉपर केयर एट एयरपोर्ट्स, कोरोना का इतना बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होता. लेकिन इशू क्या है गाइस, इशू क्या है, इट अप्लाइज टू यू एज वेल एज मी. जब तक हमारे यहाँ तक पानी नहीं जाता ना, वी डू नॉट
बिकम सीरियस। हम सीरियसली चीजें लेते ही नहीं है, गवर्नमेंट का भी वही हो रहा है। और अब ऐसा है कि इट इज़ बियॉन्ड द कंट्रोल ऑफ गवर्नमेंट, अब तुम्हारे और मेरे हाथ में, टेक केयर ऑफ योर फैमिली, दैट्स इट। इसके बियॉन्ड हम कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है। फूड इरेडिएशन, सो दिस फूड इरेडिएशन स्टैंडर्ड्स दे आर गिवन बाय WHO, क्योंकि अगर आप इरेडिएशन ज़्यादा यूज़ करोगे तो दैट कैन क्रिएट प्रॉब्लम्स इन द फूड। दे आर गिवन बाय द FAO, फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन, एज वेल एज दे आर गिवन बाय IAEA। फाइन, प्लस ये जो फूड इरेडिएशन के स्टैंडर्ड्स है दे आर ऑल्सो क्रिएटेड विद द हेल्प ऑफ IPCC एंड द कोडेक्स एलिमेंटेरियस। आपको इन सब ऑर्गेनाइजेशन के नाम याद रखने फॉर योर प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन। फूड इरेडिएशन में कौन कौन इन्वॉल्व है स्टैंडर्ड क्रिएट करने में? WHO, FAO, IAEA, यूनाइटेड नेशंस, आफ्टर दैट IPCC, IPPC, इंटरनेशनल प्लांट प्रोटेक्शन कन्वेंशन, ओके, एंड लास्ट वन इज कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन। दिस कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन इन इटसेल्फ इट इज अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक। ओके, नेक्स्ट, प्लीज रिमेंबर दीज ऑर्गेनाइजेशंस। नाउ फूड इरेडिएशन डज वॉट? इट इनहिबिट्स स्पॉइलेज, मीन्स इट प्रिवेंट्स द पोस्ट हार्वेस्ट लॉस। इट इनहिबिट्स डिलेड, और इट डिलेज द राइपनिंग, मीन्स इट इंक्रीजेज द शेल्फ लाइफ, ग्रेटर शेल्फ लाइफ। दिस इज वॉट यू नीड टू रिमेंबर फॉर योर प्रिलिम्स। इट ऑल्सो एक्ट एज अ पेस्टिसाइड, इट विल किल द पेस्टिसाइड्स। सो दिस इज ऑल अबाउट फूड इरेडिएशन, एंड फूड इरेडिएशन इज वेरी क्रूशियल बिकॉज इंटरनेशनल ट्रेड, दो इट इज स्टॉप्ड रिसेंटली, बट इंटरनेशनल ट्रेड वॉज ग्रोइंग ट्रिमेंडसली बिफोर कोविड पैंडमिक। सो इंटरनेशनल ट्रेड में यू नीड टू एंश्योर दैट योर फूड इज नॉट कंटेमिनेटेड, एंड फॉर दैट यू कैन यूज रेडिएशन, पर्टिकुलरली गामा रेज और गामा रेडिएशन। देन इवन जो एस्ट्रोनॉट्स होते हैं ना, द फूड दे कैरी, the food they carry, they increase the shelf life of this food in space by irradiation. उनके भी food को irradiate किया जाता है। तो आप ये कह सकते हो, this is the application of nuclear technology in space. Okay? Illuminati your Roha. We all are good. Thank you. So this is about all about food irradiation. अब यहाँ पे देखिए एक very important point for your prelims. If we are giving radiations up to 1 kilo gyre, यहाँ आप देख लीजिए किलो ग्रे, so that is considered as low dose. If radiation is given up between 1 to 10 kilo gray, it will be considered as medium dose. And if radiation is being given between 10 to 15 kilo gray, it will be considered as high dose. तो ये लो, मीडियम एंड हाई डोज। नाउ दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन। अगर उनको न्यूक्लियर पे पूछना है डिफिकल्ट क्वेश्चन, दे विल आस्क दिस। नंबर वन, इफ यू वांट टू इनहिबिट स्प्राउटिंग, इफ यू वांट टू किल इंसेक्ट, और इफ यू वांट टू किल पैरासाइट, और इफ यू वांट टू इंक्रीज द शेल्फ लाइफ, यू कैन डू दैट विद द हेल्प ऑफ लो डोज, दैट इज अप टू 1 kg/y। याद रहेगा प्रिलिम्स के लिए, मतलब अगर आपको राइपनिंग डिले करनी है, इंसेक्ट और पेस्ट पैरासाइट को डिस्ट्रॉय करना है, स्प्राउटिंग इनहिबिट करनी है, इन शॉर्ट इफ यू वांट टू इंक्रीज द शेल्फ लाइफ ऑफ दैट पर्टिकुलर फूड प्रोडक्ट, और इफ यू वांट टू डिसइनफेक्ट दैट फूड प्रोडक्ट, यू शुड गो अहेड विद द लो डोज। दिस इज डन इन केस ऑफ पोटैटोज, दिस इज डन इन केस ऑफ अनियंस, गार्लिक, जिंजर, याम, सीरियल्स, फ्रेश फ्रूट, ड्राइड फूड, एवरीवेयर। मतलब जितने भी एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स है जिनकी शेल्फ लाइफ बहुत कम भी नहीं है और बहुत ज़्यादा भी नहीं है, उनके केस में हम क्या यूज़ करते हैं? वी यूज लो डोज, दैट इज अप टू 1 kilo ग्रे। एंड दिस मीडियम डोज इज मेनली प्रोवाइडेड अगेन टू एक्सटेंड शेल्फ लाइफ, हॉल्ट स्पॉयलेज एंड किल पैथोजन। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे, इट इज मेनली यूज्ड इन एनिमल प्रोडक्ट्स, एनिमल फूड प्रोडक्ट्स जो है ना, उनके लिए आपको मीडियम डोज यूज करना पड़ता है, और जो प्लांट है उनके लिए आप यू कैन यूज लो डोज। यहाँ आप देख लीजिए, फिश एनिमल है, पोल्ट्री एनिमल है, मीट एनिमल है, सी फूड एनिमल है, इवन मशरूम, इट इज अ टाइप ऑफ एनिमल। सिर्फ यहाँ पे इन्होंने इंक्लूड किया है स्ट्रॉबेरी। एंड द हाई डोज 10 to 50 kilo gray
industrial sterilization. So this high dose is used even in medical sterilization. If you want to sterilize different medical instruments, so what you will use? You will use high dose, that is between 10 to 50 kilogram. Clear? So low dose for plant product, medium dose for animal food product, and high dose is mainly for industrial sterilization, or it is mainly for decontamination. I hope you got it. So if you want to decontaminate hospitals, if you want to decontaminate your home, Illuminati your bro, An Academy is an online education technology based in Bangalore. It was originally created as a YouTube channel in 2010 by Gaurav Munjal. As a company, it was founded by Himesh in 2015. And why you are telling that to us, Illuminati? Please stop doing that. Just focus on the lecture. So hospitals, agar aapko pure decontaminate karne, what you will use? You will use high dose of radiation. Clear? Now this is your prelims. Remember, kilogray is the unit to measure radiation absorbed dose. Matlab, agar ye single individual hai, is single individual ne kitna radiation dose absorb kiya hai, if you want to know that, the unit will be 1 kilogray. Okay, it is 1 kilogray. Iski definition inhone di hai, not much important. You need to remember only this keyword. Kilogray, radiation absorbed dose, or a unit of radiation absorbed dose. We are going to the next slide. Now, yes, radiation is also used to sterilize food packaging. अभी पीछे मैंने जो देखा था आपको दिखाया था बॉक्स था और उसके अंदर चिली थी, right? So that is without opening the box we can go for the sterilization. Okay, this is very crucial for your prelim 2020. Who is responsible for irradiation in India? The Department of Atomic Energy and Power, DAE and Power. These are the two organizations that are responsible for food irradiation in India. Rahega yaad prelims ke liye? Sabhi ko ye prelims ke liye yaad rahega? Next point that you need to remember is the main purpose of DAE, Department of Atomic Energy, and BARC, BARC, Bhabha Atomic Research Center. The main objective of these two organizations is to enhance shelf life. There are many benefits of radiation, but the main objective of them is to enhance shelf life. Clear? We are going to the next slide. Now here, in case of India, we use food irradiation in fruits. Particularly, it is mainly used in mango because we export mango, particularly Alfonso mango. Please tell me, Alfonso mango is a general, is it a GI tag product? Is it GI tag mila hai? If answer is yes, which state? Kaun se state mein isi GI tag mila hai? Theek hai? So this Alfonso mango is exported to European Union as well as it is exported to USA. So we need to ensure that it is not contaminated and its shelf life is more. So we use food irradiation doses standardized by PARC and the DAE to decontaminate or to increase the shelf life of mango. Then we also export vegetables from Mumbai to Middle East. Yes, it is a GI tag product and GI tag mila hai Maharashtra ko. Middle East ya jese aap West Asia kehte ho, yahan pe hum vegetable export karte hai from Mumbai. Then cereals bhi hum export karte hai African continent mein, most of the jo cereals hai wo hamari hi jati hai. Then pulses hai, spices hai, sea fruits food hai, meat product hai, ye sab hum export karte hai. To in sab ko decontaminate karne ke liye BARC ne standards develop kiye hai. Clear? Aur spices ka to aapko pata hi hai already India. ठीक है, अब देखिए क्यों, why we use radiation processing or what are the unique advantages of radiation processing of products, मतलब fruit, vegetable, cereal, pulses, spices, seafood और meat product को radiation से decontaminate करने के benefit क्या है? Number one, this is a cold process, मतलब there is no temperature increase and it is a clean process.
कोई केमिकल रेसिड्यू नहीं है। दूसरा बेनिफिट है, इट इज़ वेरी इफेक्टिव इन एलिमिनेशन ऑफ हार्मफुल बैक्टीरिया एंड इंसेक्ट एज वेल एज पेस्ट। बैक्टीरिया या इंसेक्ट को एलिमिनेट करने के लिए बहुत यूजफुल है। इवन हम ये ट्रीटमेंट फाइनल पैकेजिंग के बाद भी कर सकते हैं तो रिकंटैमिनेशन की पॉसिबिलिटी कम होती है ना। जैसे देखिए, सपोज एक मैंगो है, उससे हमने डिकंटैमिनेट करके पैकेजिंग के लिए भेज दिया, तो जो लोग पैकेजिंग में इन्वॉल्व है दे विल टच दैट मैंगो, तो फिर से रीइन्फेक्शन की पॉसिबिलिटी है, रिकंटैमिनेशन की पॉसिबिलिटी है। लेकिन इफ वी डिकंटैमिनेट दैट प्रोडक्ट व्हेन इट इज पैक्ड, सो देर इज नो चांस ऑफ रिकंटैमिनेशन। दैट्स वाई रेडिएशन टेक्नोलॉजी और फूड इरेडिएशन इज यूजफुल एंड इट सिग्निफिकेंटली इंक्रीजेस द शेल्फ लाइफ ऑफ द food products. I hope you guys got it. It is so simple, but it is very, very important and very, very crucial for your prelims as well as mains. आप ना मतलब nuclear technology आपका बहुत perfect हो रहा है, ठीक है? Now, Bark ने जो भी research किया है radiation technology पे, that was mainly to extend the shelf life of potato, to extend the shelf life of onion. एंड phytosanitary treatment मतलब proper decontamination of mango and pomegranate, इन पे बार्क ने काम किया है। नाउ आई विल टेल यू वाई बार्क इज वर्किंग मेनली ऑन द पोटैटो, मेनली ऑन द ओनियन, मेनली ऑन द मैंगो, मेनली ऑन द पॉमग्रेनेट। सी, द हेडक्वार्टर ऑफ बार्क इज लोकेटेड इन मुंबई विच इज इन महाराष्ट्र, ओके। देन सेकेंड, the largest producer of onion not only in India but in the world is Maharashtra. Maharashtra mein teen hi district hai, one is Nasik district, another is Ahmednagar district and another is Aurangabad district. These three district produce onion that is more than enough to be consumed by whole India as well as it is exported to the Middle East. तो ओनियन, एंड यू नो ओनियन ये क्या है, द शेल्फ लाइफ ऑफ ओनियन इज वेरी शॉर्ट शेल्फ लाइफ है ओनियन की। तो और प्लस ये जो मैंगो है, अभी मैंने आपको मैंगो का बताया, पॉमग्रेनेट भी महाराष्ट्र में प्रोड्यूस होते हैं। तो इनिशियली बार्क ने जो भी रिसर्च किया दैट इज ऑन दिस प्रोडक्ट एंड दिस पोटैटो, इट इज़ अ मेजर प्रोडक्ट इन नॉर्थ इंडिया, पर्टिकुलरली इन यूपी एंड ऑल, ओके। सो इसलिए पोटैटो पे भी उन्होंने रिसर्च किया है। तो इन्होंने जो भी रिसर्च किया है वो क्या करता है, वो पोटैटो और अनियन में स्प्राउटिंग ड्यूरिंग स्टोरेज रिड्यूस करता है। एंड वी स्टार्टेड मैंगो इरेडिएशन इन 2007 और हमने 2017 में जो 1150 टन्स ऑफ मैंगो एक्सपोर्ट किया टू USA दैट वॉज इरेडिएटेड। सो दिस इज ऑल अबाउट इरेडिएशन और फूड इरेडिएशन इन इंडिया, क्लियर? This is the mango which is irradiated, Alfonso mango. Then, okay, fine. So, recently we adopted the international regulations or international standards for food irradiation. And this is very, very important application of nuclear technology to increase productivity and production in agriculture. Okay, agriculture, clear? We are going to the next slide. Okay, see guys. This is first application. See, we are discussing the applications of nuclear technology in agriculture. In that, first we discussed the applications of nuclear technology in agriculture as food irradiation. Everybody got it? सभी को समझ में आ गया कि what are the benefit of food irradiation, how it is done, and what exactly is done in India when it comes to food irradiation. Seems everybody understood. We are going to the next topic. See, the second application of nuclear technology in agriculture is mutation breeding. ठीक है, ये food irradiation देख लीजिए। यहाँ पे Department of Atomic Energy ने 42 varieties develop की है। Yes, Swami. 42 new varieties of crops develop किए which are produced or which are bred through mutation that is generated through radiation. इस पर हम बात करेंगे। इसमें groundnut की है, mustard की है, soyabean की है, sunflower की है, moon bean है, सब है, ठीक है। चलिए आगे, this is
नॉन इरेडिएटेड पोटैटो, दिस इज इरेडिएटेड पोटैटो. स्प्राउटिंग प्रिवेंट कर दी, शेल्फ लाइफ इंक्रीज कर दी. करेक्ट. फूड इरेडिएशन इन इंडिया मैंने आपको बता दिया है, ठीक है. ओके, दिस इज इंपॉर्टेंट. द फर्स्ट थिंग सी, इनिशियली दिस बार्क हैज एस्टेब्लिश्ड फूड टू इरेडिएशन सेंटर्स फॉर एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स. अब वो दो कौन से, नंबर वन इज द नेम ऑफ दैट इरेडिएशन सेंटर इज कृषक. This Krushak Irradiation Center was established in Lasalgaon. Lasalgaon is Asia's largest onion market committee. और अब तो market committee रहेगी नहीं. Lasalgaon में सबसे बड़ा market है onion का, which is in Nasik district of Maharashtra. और दूसरा उन्होंने start किया है वाशी नवी मुंबई में, because वाशी is the largest vegetable market committee in महाराष्ट्र. एंड वासी से मेनली वेजिटेबल जाते हैं, मिडल ईस्ट को एक्सपोर्ट किए जाते हैं. तो इन दोनों जगह पे इन्होंने इरेडिएशन सेंटर बार्क ने टेस्ट बेसिस पे या एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे स्टार्ट किए थे. सर, विल फूड इरेडिएशन एलिमिनेट द प्रेजेंस ऑफ डेंजरस पेस्टिसाइड्स यूजेस ड्यूरिंग प्रोडक्शन? दैट इज वेरी लेस प्रोबेबिलिटी अनुराज. It is less possible कि radiation will remove pesticide, but yes, radiation can remove the bacteria, living organisms को remove कर सकता है, pesticides को नहीं. Okay, hello दक्ष कुमार, clear? So ये दो पहले initially establish किए, उसके बाद फिर government of Gujarat ने भी एक establish किया और महाराष्ट्र government ने भी एक establish किया और private sector में 11 plus ये चार, मतलब total 15 irradiation centers are in ऑपरेशन इनके इन इंडिया, चार गवर्नमेंट और 11 प्राइवेट सेक्टर के. ओके, एंड दे आर ऑल डेवलप्ड विद द हेल्प ऑफ बार्क. ओके, प्लीज अभिमन्यु जोश, प्लीज आस्क व्हाट इज योर डाउट. सर, आई एम अटेम्प्टिंग इन 2024. दैट्स ग्रेट दक्ष कुमार, आई एम वेरी इम्प्रेस्ड एंड आई एम प्राउड ऑफ यू दैट यू आर थिंकिंग ऑफ यूपीएससी फ्रॉम सो, मतलब इतने कम समय में आप सोच रहे हो. जस्ट गिव मी अ मिनट गाइस, जस्ट अ मिनट. मुझे मल्टी टास्किंग करनी पड़ती है, पढ़ाना भी है, लाइव चैट भी देखना है. ओके, लोकेश भारद्वाज, हेलो लोकेश. फाइन, क्लियर हो गया ये. नाउ अब यहाँ पे देखिए, सेकंड एप्लीकेशन आपको मुझे यहाँ बताना है एग्रीकल्चर में फर्टिलाइजर्स का यूज़. यहाँ देखिए, सी दिस इज सॉइल, ये भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ था ऑलरेडी. सॉइल कंटेनिंग रेडियो एक्टिव फर्टिलाइजर, दीज रेडियो एक्टिव फर्टिलाइजर्स विल बी एब्सॉर्ब बाय दिस प्लांट एंड विद द हेल्प ऑफ दिस जीएम ट्यूब एंड काउंटर वी कैन डिटेक्ट द प्रेजेंस ऑफ रेडियो एक्टिव आइसोटोप इन दिस प्लांट. और अगर इसमें रेडियो एक्टिव आइसोटोप है तो वी विल एनालाइज कि हाउ मच रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स आर एब्सॉर्ब्ड बाय दैट प्लांट. थ्रू दैट वी कैन फाइंड आउट the amount of fertilizer absorbed by that plant. तो इससे हम क्या कर सकते हैं, वी कैन यूज fertilizers efficiently. ओवर यूज हम अवॉइड करेंगे, उसके अपने खुद के अलग बेनिफिट है. नाउ वॉट इज जी एम ट्यूब, इट इज अ गेगर मिलर ट्यूब, म्यूलर ट्यूब दैट इज यूज फॉर द डिटेक्शन ऑफ आयोनाइजिंग रेडिएशन. जी एम ट्यूब इज यूज फॉर द डिटेक्शन ऑफ आयोनाइजिंग रेडिएशन. हो गया क्लियर यहाँ तक सभी को, जीएम ट्यूब वाला पॉइंट. देखिए, सो द बिगेस्ट बेनिफिट ऑफ रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स एज ट्रेसर्स इन एग्रीकल्चर एंड इन फर्टिलाइजर्स इज इफिशियंट यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स. ओके, आफ्टर दैट सी वी कैन यूज नाइट्रोजन 15 विच इज अ रेडियो एक्टिव आइसोटोप और फॉस्फरस 32 विच इज अ रेडियो एक्टिव आइसोटोप टू फाइंड आउट हाउ मच नाइट्रोजन और फॉस्फरस इज टेकन बाय द प्लांट एंड हाउ मच इज लॉस्ट. How much is lost? Okay, and this assessment will help us to find out ki how much nitrogen is fixed from the air by soil and by root bacteria in legumes. मतलब हम ये actually complete analysis कर सकते हैं. GM tube अभी मैंने बता दिया ना, अभिमन्यु जोश, this is the Geiger-Müller tube which is used to detect the presence of ionizing radiations. हमारे रूम में, हमारे एरिया में अगर कहीं आयोनाइजिंग रेडिएशन है वो हम चेकआउट कर सकते हैं उससे, ठीक है. सो देखिए, इफ़ वी नो रेडियो एक्टिव आइसोटोप और इफ़ वी कैन, इफ़ वी यूज़ न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी वी कैन सिंपली फाइंड आउट
amount of nitrogen fixed by soil, amount of nitrogen fixed by symbiotic bacteria, amount of nitrogen added by fertilizer, and on the basis of these analyses we can finalize how much fertilizer we should use. That is, we can plan efficient use of fertilizers. Okay, clear? So if you want to use efficiently fertilizer, agar aap use kar rahe, ab dekhiye jab aap fertilizer use karoge to cost will reduce, yes or no? There will be no eutrophication, there will be no salination of the soil, productivity of soil will be maintained or it will remain. So these are all the benefits of fertilizer, nuclear technology in fertilizer. Then we can use nuclear technology in insect control also. कैसे use किया जाता है insect control में? देखिए, this method sterile insect technique, ये मैंने कल भी short में आपको बताई थी, but this SIT is very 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 important for your prelims. इसके SIT is useful in agriculture as well as it is useful in medicine also. Medical field में भी इसका application है. कैसे? See, in case of SIT, what we do, we rear insect. Mass rearing of insect takes place in special facilities. Okay, then hum kya karte, we separate the male and female insect, and with the help of ionizing radiation, male insects are sterilized. Male insects will be sterilized. Okay, to jab aap male insect ko sterilize karte ho, ab kya karoge aap, you will release these male sterile male insect into the, we will release sterile male insect into the towns or cities or in agricultural field, and these sterile male insect will compete with wild males to mate with females, and this will lead to, these females will lay eggs that are infertile and that do not bear offspring. To isse kya hua, insect population will reduce. Curly population insect, the population of insect reduced curly. Do you used chemical insecticide? No. आपने radiation की help से male को ही क्या कर दिया? Male को ही क्या कर दिया? Insect, male insects को क्या कर दिया? Infertile कर दिया. और जब आपने इसको infertile कर दिया, तो इससे हुआ क्या? अभिमन्यु, do you prepare for UPSC? उससे हुआ क्या कि इंसेक्ट की पॉपुलेशन रिड्यूस हो गई. देर इज नो नीड टू यूज केमिकल पेस्टिसाइड. दैट्स इट. ये है आपकी एसआईटी, इंसेक्ट कंट्रोल. दिस इज ऑल, दिस इज द एप. सी, इफ यू आर यूजिंग एसआईटी टेक्निक टू कंट्रोल द पॉपुलेशन ऑफ मॉस्किटो, दैट इज द एप्लीकेशन ऑफ एसआईटी टेक्निक इन मेडिसिन. इफ यू आर यूजिंग एसआईटी टेक्निक टू कंट्रोल द पॉपुलेशन ऑफ इंसेक्ट्स विच इन्फेक्ट एग्रीकल्चर, तो उससे क्या होगा? It is the application in the field of agriculture. तो ये दो applications हो गए insect control के. So one approach देखिए, we can control the insect or we can prevent the infection of our agricultural crop from the insect by two methods. One approach is we can genetically modified crop. We can genetically modified crops so that, for example, BT cotton, that will kill insect, or we can use this method to disable the insect. Second method is more useful. ठीक है, clear? So इससे क्या होगा? Insect control, adverse effects of significant pesticide use on public health will be reduced. Adverse effect on environment will be reduced, and it will be it will lead to the control of insect and pest via alternative methods. That alternative method is SIT. I hope you understood. और उसके लिए हम क्या use करते हैं? We use gamma radiations or x-rays. Okay, okay, clear. Next, sterile insect remains sexually competitive. ये मैंने आपको पूरा का पूरा explain किया हुआ है, ठीक है? So हाँ, the most important thing that you need to remember for your prelims when it comes to SIT, sterile insect technique, is this technique is species specific.
अब इसमें बेनिफिट देखिए, व्हेन वी यूज पेस्टिसाइड, दिस पेस्टिसाइड किल्स यूजफुल पेस्ट ऑल्सो. फॉर एग्जाम्पल, इट कैन लीड टू द डेथ ऑफ हनी बीज, इट कैन लीड, इट इज हार्मफुल टू ह्यूमन ऑल्सो. अगर गलती से ह्यूमन ने पेस्टिसाइड कंज्यूम कर दिया तो इट कैन किल ह्यूमन, इट कैन किल एनिमल्स, वाइल्ड एनिमल्स को ये किल कर सकता है. सो देर आर मेनी प्रॉब्लम्स, बट एस आई टी इज स्पीसीज स्पेसिफिक. जो इंसेक्ट क्रॉप्स को प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, वी विल रिड्यूस द पॉपुलेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर इंसेक्ट ओनली, दैट्स वाई इट इज स्पीसीज स्पेसिफिक. सो फॉर योर प्रिलिम्स रिमेंबर, एस आई टी इज स्पेसीज स्पेसिफिक, याद रहेगा, सभी को याद रहेगा. सेकेंड, इन केस ऑफ एस आई टी देर इज नो नीड टू इंट्रोड्यूस नॉन नेटिव स्पीसीज इन अ इकोसिस्टम विच कैन लीड टू द डेवलपमेंट ऑफ इन्वेसिव स्पीसीज. अब ये नॉन नेटिव स्पीसीज हम कहाँ यूज करते हैं पता है? देर इज वन मेथड इज नोन, दैट इज नोन एज बायोलॉजिकल कंट्रोल. मतलब हम क्या करते हैं, सपोज द इंसेक्ट ए इट इन्फेक्ट्स द कॉटन प्लांट, ओके, एंड इंसेक्ट बी इज द नेचुरल प्रेडेटर ऑफ ए, तो वी विल इंट्रोड्यूस बी इनटू कॉटन फील्ड. अब ये बी अगर इंडिया को बिलोंग ही नहीं करता तो इट विल बी अ प्रॉब्लम, इट विल बी अ नॉन नेटिव स्पीसीज. एंड देन अगर इसकी पॉपुलेशन बढ़ जाए तो इट विल बिकेम अ इन्वेसिव स्पीसीज, एंड यू नो व्हाट प्रॉब्लम्स इन्वेसिव स्पीसीज विल कॉस्ट. उसके प्रॉब्लम्स क्या है? मंस यस, व्हाट कॉस्ट ऑफ व्हाट, मंस यस कॉस्ट ऑफ व्हाट, प्लीज बी स्पेसिफिक एंड क्लियर. हो गया क्लियर? एस आई टी टेक्निक, आई एक्सप्लेन यू दिस एस आई टी टेक्निक. यहाँ पे अगर आप देखोगे, दिस इमेज आई टुक फ्रॉम द जॉइंट एफ ए ओ आई ए ई ए प्रोग्राम. इन दोनों ने मिलकर ये एस आई टी टेक्निक डेवलप की है, एंड दिस एस आई टी टेक्निक इज यूज इन साउथ अमेरिका, इट इज यूज इन अफ्रीका, इट इज यूज इन सेंट्रल अमेरिका ऑल्सो. इंडिया में अभी तक हमने इसे टेस्ट नहीं किया. बहुत सारे इंसेक्ट के अगेंस्ट हमने एस आई टी टेक्निक ऑलरेडी यूज की है. Cost of SIT, okay, cost is not much if government is interested. If you are planning as a private individual, if you are planning to do this, you might not be allowed to do that because it is about dealing with the environment. आप सीधे environment के साथ deal कर रहे हो ना, इससे दूसरे भी problem create हो सकते हैं, environmental problem, biodiversity loss हो सकता है, वो particular insect species हमेशा आपके लिए खत्म हो जाएगी. तो दीज आर द प्रॉब्लम, सो इट कैन बी डन बाय द गवर्नमेंट, इंडिविजुअल नहीं कर सकता. कॉस्ट ज़्यादा नहीं है इसकी, आपको सिर्फ कुछ इंसेक्ट को रियर करना है, उसके लिए एक थोड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, एंड यू नीड टू यूज रेडिएशन, दैट्स इट. ओके, एस आई टी सभी को समझ में आ गया? एवरीबडी अंडरस्टूड एस आई टी, स्टराइल इंसेक्ट टेक्निक. अब ये जो स्लाइड आपको यहाँ दिख रही है, इस स्लाइड में I just gave you the some examples of insect like mosquitoes, moth, screw worm, say fly and various fruit fly, जिन्हें Mediterranean fruit fly कहा जाता है, Mexican fruit fly कहा जाता है, Oriental fruit fly कहा जाता है, या melon fly. इन सब को control या इनकी population reduce करने के लिए we already used SIT technique और sterile insect technique is already used. ओके, क्लियर? चलिए नेक्स्ट, आई होप यू गाइस आर गेटिंग मी. यस, इट इज पॉसिबल सोमिक राय, इट इज पॉसिबल. ओके, नेक्स्ट स्लाइड. सो थ्री ऑर्गेनाइजेशंस, दैट इज आई ए ई ए टेक्निकल सपोर्ट, एफ ए ओ एग्रीकल्चरल पार्ट, डब्ल्यू एच ओ मेडिकल पार्ट, these three organizations, both three belongs to United Nations, they are promoting the use of SIT program in many countries. Okay, ab kuch question guys, please tell me IAEA was established in which year and what is the main purpose of IAEA or what is the main objective of IAEA. ये दो चीजें आपको क्विकली मुझे बतानी है, इन दो क्वेश्चंस का आंसर देना है, देन वी विल गो अहेड. प्लीज आंसर दीज टू क्वेश्चंस.
Okay. Yes, you guys are correct. It was established in 1957. Kapil ने correct answer दिया है. Rudrani is asking something. When it's species specific, sir, how will it be troublesome for environment? We are using it for problematic species only, right? But Rudrani, those problematic species, they are part of some food chain, na? If we destroy that particular species of insect completely, so that will be a problem for that food chain. Okay, very good. Yashashri, Kapil, Charchika, peaceful use of atom. Correct, Charchika, to use safe, secure and peaceful use of nuclear technology. Correct, Kapil. So these are the three organizations or United Nations organizations that are involved in promoting SIT program. Fine. Ye aap dekh lijiye, ye screw worm hai na, it is a parasitic insect that are potentially fatal pest or for all warm blooded animals. यहाँ पे होता क्या है ये देख लीजिए. इसका जब इन्फेक्शन होता है ना किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को, तो उस लिविंग ऑर्गेनिज्म के बॉडी में फीमेल एग्स ले करती है. वो एग्स बेबीज मतलब लार्वास में डेवलप होते हैं और फिर वो बॉडी में से बाहर आते हैं. उन्हें कहते हैं फ्लेश ईटिंग इंसेक्ट. और जब वो बॉडी में से बाहर आते हैं, मोर फीमेल्स विल बी अट्रैक्टेड टुवर्ड दीज विंग्स wounds and they will lay more eggs. It actually leads to the death of these animal. Pura animal ko kha jate hain. Theek hai? To ye screw worm, this is completely eradicated from Africa, guys. It was such a deadly disease or such a deadly parasitic infection in Africa, which is completely eradicated from Africa with the help of SIT technique. See, हमने साइंस की हेल्प से कितने बड़े बड़े प्रॉब्लम रिजॉल्व किए हैं. ओके, क्लियर? सो दिस इज अबाउट स्क्रू वर्म एंड इंसेक्ट कंट्रोल. सो 1998 में स्क्रू वर्म वॉज डिस्कवर्ड इन लीबिया बाई यूजिंग एसआईटी टेक्निक. इट वॉज कम्प्लीटली रिमूव फ्रॉम द अफ्रीका एंड द मेडिटेरेनियन बेसिन. सो दिस इज अबाउट द इंसेक्ट कंट्रोल. देन ये जो आपकी द मेड फ्लाई है या जिसे मेडिटेरेनियन फ्रूट फ्लाई कहते हैं, विच इन्फेक्ट द डिफरेंट फ्रूट्स. यू नो विच टाइप ऑफ क्लाइमेट इज प्रेजेंट इन द इसराइल, बताइए क्विकली. इसराइल, सीरिया, ग्रीस, इन कंट्रीज में किस तरह का क्लाइमेट है, क्विकली बताइए. एंड दैट क्लाइमेट इज लाइक वेरी यूजफुल फॉर विच टाइप ऑफ क्रॉप्स. देखिए, दिस मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट, इट इज़ वेरी यूजफुल फॉर सिट्रस फ्रूट्स. तो इसीलिए आपको फ्रूट फ्लाइज मिलेंगी कहाँ पे, आपके इस रीजन में, मेडिटेरेनियन रीजन में. इसको ऑर्किड ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट को. एंड इट इज़ वेरी फेवरेट ऑफ UPSC. कैन एनीबडी टेल मी वेयर एल्स वी कैन फाइंड मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट? इट इज़ प्रेजेंट अराउंड मेडिटेरेनियन सी. दिस इज मेडिटेरेनियन सी. इसकी पूरी जितने भी कोस्टल एरियाज है वहाँ पर आपको मिलेगा. सचिन मुदगल इज सेइंग माई वॉइस इज नॉट कमिंग प्रॉपर. सचिन, कैन यू हियर मी वॉट आई एम सेइंग? सचिन मुदगल, कैन यू हियर मी वॉट आई एम सेइंग? एंड अदर स्टूडेंट प्लीज लेट मी नो, इज इट माई वॉइस इज नॉट कमिंग क्लियरली? मेरा वॉइस ठीक नहीं है, प्लीज बता दीजिए सो दैट आई कैन गो अहेड. आई गेस क्लियर, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट आंसर कर तो रहे हैं मेरे क्वेश्चंस को. ठीक है, सो मेडिटेरेनियन फ्लाई और मेड फ्लाई इज हियर. ओके, सो दिस SIT टेक्निक इज वेरी वेरी यूजफुल इन एग्रीकल्चर एज वेल एज इन मेडिकल फील्ड. ओके, सेट से फ्लाई के अगेंस्ट भी हमने SIT टेक्निक यूज की है. ओके, इवन यू नो वॉट, आपको पता है जीका वायरस? जीका वायरस, इट इज स्प्रेड बाय विच इंसेक्ट? इट इज स्प्रेड बाय एडिस इजिप्टी मॉस्किटो. तो इवन आपकी जो जीका वायरस का स्प्रेड है ना इन ब्राजील, इन लैटिन अमेरिका एंड इन कैरेबियन रीजन, इट वॉज प्रिवेंटेड बाय SIT. इट इज नॉट ओल्डर न्यूज, रिसेंटली हमने ये यूज किया है. सो सी, वी आर यूजिंग SIT इन सो मेनी पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, इन एग्रीकल्चर एज वेल एज इन मेडिकल फील्ड, राइट? दोनों रीजन में हम इनको बहुत इफेक्टिवली हमने क्या किया है, इसको यूज किया हुआ है. वी आर गोइंग टू द नेक्स्ट स्लाइड. यस, एवरीथिंग इज क्लियर, फाइन, हियर इट इज. अब देखिए,
Plant mutation breeding, this is also very, very important. The first application of nuclear technology in agriculture is food irradiation. Second application of nuclear technology in agriculture is insect control or sterile insect technique. And the third application of nuclear technology in agriculture is we can use radiations to induce mutations in plant, और जब आप mutation plant में induce करते हो with the help of radiation, उसे कहा जाता है mutation breeding. And ये भी क्या हो गए, genetically modified ही crop हो गए, but we do not call them genetically modified crop, we call them mutated crops. और अभी हमने पिछले slide में देखा था, there are total 42 new varieties of different crops that are developed by Park through mutation plant breeding. Okay, through mutation plant breeding, and for this mutation plant breeding we use gamma radiations or we use gamma rays. This is about plant mutation breeding. Clear? So that's it for the day, guys. Tomorrow we will start our session with some applications of nuclear technology. Hum wo complete karenge, and then we will shift to the नैनोटेक्नोलॉजी. कल हम नैनोटेक्नोलॉजी स्टार्ट करेंगे, या फिर आप बताइए व्हाट यू वांट. यू वांट मी टू स्टार्ट नैनोटेक्नोलॉजी और यू वांट मी टू स्टार्ट डिफेंस टेक्नोलॉजी, दोनों में से कोई भी काम करेगा, आइदर डिफेंस और नैनो. आप जो कहोगे हम वो कल स्टार्ट कर देंगे. प्लीज प्लीज टेल मी. नो सचिन मुद्गल, दे आर नॉट हाइब्रिड, दे आर म्यूटेटेड क्रॉप, दे आर नॉट हाइब्रिड. Chidambaram Longanathan, I am explaining this in Hindi as well as in English. If you do not understand a particular point, you can ask me in the live chat. Okay, Chidambaram? Yes, guys, please let me know. Ab yahan dekhiye, what you need to remember, this is my Telegram channel. This PDF file will be uploaded on this Telegram channel. To subscribe to this Telegram channel, follow me on Unacademy, dedicate your hats to me on Unacademy, and don't forget to use this code SKUS code for subscription on Unacademy. And there is a price hike soon. Jaldi hi price hike hone wali hai. Jaldi hi price hike hone wali hai. So don't wait for 4th October ki main prelim hone ke baad subscription lunga. Ab din hi kitne baki reh gaye, 10 to 15 days. तो इट डजेंट मैटर, अगर आप वन ईयर का आइकॉनिक या प्लस ले रहे हो, आइकॉनिक ही लेना चाहिए वैसे आपने, तो उससे बेनिफिट क्या होगा आपका, आपका प्रिपरेशन बहुत प्रॉपर वे से होगा. ओके ओके. वन, देर आर टू स्टूडेंट हु आर सेइंग नैनोटेक एंड वन स्टूडेंट इज सेइंग डिफेंस. लेट्स सी मैं क्लास एंड होने तक कितने लोग क्या क्या कहते हैं. ठीक है, सो एसकी यूज कोड. कल के सेशंस के डिटेल्स, कल 11:15 AM का YouTube का सेशन होगा, सॉरी कल 8 AM का Unacademy लर्निंग ऐप पे टेस्ट होगा, लाइव टेस्ट. देन 11:15 AM को YouTube पे करंट अफेयर्स का सेशन होगा कल. देन 1:30 PM को YouTube पे राइस का सेशन होगा, जिसमें आइदर वी विल स्टार्ट विथ नैनो टेक्नोलॉजी और डिफेंस, दोनों में से एक को हम कवर करेंगे. ओके, सो दैट्स इट फॉर द डे गाइज. थैंक यू वेरी मच. लेट्स मीट टुमारो बाय 8 AM ऑन अनअकैडमी लर्निंग ऐप विथ अ ब्यूटिफुल सेशन और लाइव टेस्ट ऑन साइंस एंड टेक्नोलॉजी. टिल दैट टाइम बाय, टेक केयर. ओके, लेट मी सी. ओके, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट आर सेइंग कि प्लीज सर गो अहेड विद द डिफेंस टेक्नोलॉजी. ओके फाइन, वी विल स्टार्ट डिफेंस टेक्नोलॉजी टुमारो. वी विल फिनिश applications of nuclear technology in first half. Okay, और half, next half में हम defense technology start करेंगे. ठीक है, till that time bye bye, take care.